News right now, I am in Qutusa Beedgaon where there is an event organized by the Jamia Masjid Trust and Save Democracy, where the event is all about plant trees for the betterment of the future generation, where all the sections of society of people were invited in this. लड़ाइयाँ झगड़े तनाव पैदा होता है। अगर प्यार मोहब्बत है तो ऐसी सूरत में जीवन अमन चैन सुकून रहता है। तो उसी के लिए आज शजरकारी हो रही है, शजरकारी इंशाल्लाह जैसे दरख्त को बोले की बिना पर दरख्त आपस में उनकी जड़ें मिलती हैं और एक दूसरे से कुवत मिलती है और आदमी उसको पानी देता है और उसके अंदर कुवत बताती है। इसलिए अगर आपस में पहले से अंदर से अगर मोहब्बत है और फिर प्यार मोहब्बत और मुफ्त का पानी डाला जाए तो उसके अंदर और ज़्यादा मजबूती आएगी। तो उस निर्भर से अगर शजरकारी की जा रही है ये मैसेज देना चाहते हैं इस वर्ल्ड को कि सिख कम्युनिटी अपने मुस्लिम भाइयों के साथ मिलके ये जो ट्री प्लांटेशन का काम करने जा रहे हैं उसे प्यार क्या कर रहे हैं। हम नेचर को प्यार दे रहे हैं और नेचर हमें प्यार देता है। हम नेचर से खिलवाड़ करते हैं तो नेचर हमारे को रहने नहीं देता। ग्लोबल वार्मिंग जो हो रही है उसकी वजह से सारों को परेशानी है, हमारे बच्चों का फ्यूचर क्या है। तो आज ये जो काम हमने सोचा है कि ट्री प्लांटेशन, उससे हमें ग्लोबल भी बैलेंस हो जाएगा, नेचर भी बैलेंस होएगा, प्यार मोहब्बत आपस में भाईचारा बढ़ेगा और इससे सब कुछ खुशी और सुख से सारा वातावरण हो जाएगा। मेरी ये ऑर्गेनाइजर्स से बहुत ही ज़्यादा कॉन्ग्रेचुलेशन बोलना चाहता हूँ कि उन्होंने ये जो काम किया है। मैं ये भी बोलना चाहता हूँ कि सबको ये चीज़ फॉलो करनी चाहिए, जितने हमने पेड़ काटे हैं उनको रिप्लेस करो, ये काम करो, ये बहुत अच्छा है फॉर द सोसाइटी फॉर द वर्ल्ड। थैंक यू। Right now, I am with Mr. Rajesh, who represents from Jain community, who is a part of this program of plantation of tree. Sir, welcome to Nashamuni, sir. So, what is the purpose of today's plantation? See, today's plantation is for any city to development, lot of tree cutting happens. We have to be a part of development. We cannot say no to it. But then, we also have to have the responsibility that whatever trees we lose, somewhere or the other, we compensate by replanting it. Today, from the Jain community, we had planted 1,008 trees on Kanakpura main road and handed over the entire take caring of those trees to an organization called Avahan, which is going to take care of those trees for 1 year continuously till those trees become self-sufficient. They don't require anybody's care. Right now I have Archbishop of Bangalore, Father, welcome to Nashamani. Father, what was the program about? Today's program was basically planting by the Muslim brothers in collaboration with the religious leaders of all the religions here. There was a Hindu Swami, there was a Jain, there was a Sikh, there was everybody was there, and I represent the Christian community. And I was very happy to know that this tree planting is just a sign and symbol of our wanting to live, wanting to have life.
and therefore I not only encourage it, I also would like to pick it up for my community. And what was more remarkable was that you did not do it alone, but you did it with the support of all the Christians. Father, you are representing the Christian community. How did you feel that all the sessions of the leaders, religious leaders were present there? And what is your future plans regarding more plantation of the trees? Yes, I would truly encourage starting with my own community and also to link up with other communities, because as I said in my speech, Jal, Jameen and Jungle have no religion. Jal is for everybody. So also our Jameen is for everybody. And therefore, it is for the survival of not only the religious and religions, but the survival for the whole mankind. And today's corona is a sign and symbol that we have neglected nature, because of which we are suffering now. And we are suffering for lack of oxygen. Surely, this is the best type and best way of getting back to nature. हम दे रहे हैं अभी एमली थोड़ा ये तो एक 30 ट्रीज जो है अभी बस खादिया के प्रीमिसेस में लगा रहे हैं हम और हमारा मकसद जो है कि ये जो काम है इसको हम जारी रखें ये 30 ट्रीज जो है ये बिगनिंग है इसके बाद हम ये चाह रहे हैं कि ये जो आदत है वो है ना यंगस्टर्स में इनकल्केट करें कि वो है ना कि ये एक मिशन इन लाइफ बना लें कि जिंदगी में एक ट्री क्रिएट लगाना जरूरी है इसलिए ये तो पता है कि जो अभी एकोलॉजी में एनवायरनमेंट में जो चेंजेस आ रहे हैं ये प्लैनेट के लिए बहुत डेंजरस है और द बेस्ट एक्ट टू प्रिवेंट है ना डिस्ट्रक्शन और एनवायरनमेंट का जो डिटेरियरेशन है कि प्लांटिंग ट्री फिर हमें ये मैसेज देना चाह रहे हैं कि तुम्हारे हर इम्पोर्टेंट इवेंट कोई बर्थडे हो या तुम्हारे एनिवर्सरी हो तो मेक इट ए पॉइंट टू प्लांट ए ट्री है ना एनीवेयर व्हिच प्लेस इज कन्वीनियंट फॉर यू इससे क्या होगा कि द एनवायरमेंट है का जो कार्बन डाइऑक्साइड इमिशन है और जो वार्म अप हो रहा है इसमें हमारे प्लैनेट में उसकी वजह से ग्लेशियर्स जो है मेल्ट हो जा रहे हैं इट विल बी डिजास्ट्रस अगर ये कंटिन्यू हुआ तो हमें एक मोमेंट लाना चाह रहे हैं हमारी सीबीएस ऑफ डेमोक्रेसी और ये जो यू नो इनसे मिलकर कि अभी प्रैक्टिकली हम कि ये है ना हम वी आर गोइंग टू सप्लाई सैपलिंग्स टू ईच एंड एवरी वन हु इज इंटरेस्टेड इन प्लांटिंग उसके साथ साथ क्या कर रहे हैं हम सीड्स कलेक्ट करें जो वायबल सीड्स हैं जो जस्ट इन वाइल्ड इफ यू थ्रो इट विल ग्रो दूसरे में क्या कर रहे हैं तो वी वॉन्ट टू मेक ए सीड बॉम्ब वो सीड बॉम्ब जो है हम क्या कर रहे हैं कि नो कॉस्ट नो प्रॉफिट बेसिस पे वॉन्ट टू सेल इट एवरीवेयर जो भी पिकनिक को जा रहे हैं घूमने जा रहे हैं वाइल्ड में जा रहे हैं उनको बोलते हैं कि भी तुम ये है कि जस्ट थ्रो इट आउट सिर्फ ये अगर फेंकने से क्या होगा इसके सीड्स जो हैं हो सकता है कि एनिमल खा लें ताकि थोड़ा डाइजेस्ट करेंगे थोड़ा एक्सक्रीट कर देंगे वो भी प्लांट हो जाएगा अगर उसमें अगर 15 सीड्स हो तो एक अगर उसमें से अगर सीड अगर ग्रो हो गया तो है इट इज हाईली बेनिफिशियल तो ये हमारा मकसद है कि अभी टू सेव एनवायरमेंट एंड ऑल्सो टू गिव ए मैसेज ऑफ ब्रदरहुड अब हम जो इन्वाइट किए हुए हैं ये क्या है इट इज़ अ सिम्बॉलिक नहीं ये दिस इज अ मैसेज टू द वर्ल्ड दैट भाई द ऑल ह्यूमन बींग्स आर इक्वल एंड है ना वी लव ईच अदर मैसेज है आज के अल्हम्दुलिल्लाह जो ये ट्री प्लांटेशन ड्राइव है तो ये जुमा मस्जिद ट्रस्ट बोर्ड के साथ सेवर्स ऑफ डेमोक्रेसी वालों के साथ मिलकर हम लोग ये इनिशिएटिव कर रहे हैं एज अ इनिशिएटिव पहली बार ये खुदा साहब रहमत अल्लाह का जो ईदगाह है इसमें हो रहा है और मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हम लोग एक सेलिब्रेशन की तरह करते हुए बिरादरों ने वतन का भी इन्वॉल्वमेंट रखकर उनको सबको साथ लेकर हम लोग एक यूनिवर्सल पीस और एक कम्युनल हारमोनी और ब्रदरहुड का एक स्ट्रॉन्ग पैगाम दे रहे हैं हम लोग वाइल्ड लाइफ इसके लिए प्लांट लाइफ के लिए प्रोटेक्शन के लिए और हरियाली मेंटेन करने के लिए और बेंगलोर को जो गार्डन सिटी कहा जाता है फिर उसको उसका मुकाम दिलाने के लिए एक मुहिम शुरू किए हैं और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी अपने इसमें प्लांटेशंस के बारे में बहुत कुछ कहा है और यहाँ तक फरमाया है कि अगर आखिरी मोमेंट पर भी अगर किसी के पास अगर कुछ चंद लम्हे ही हो
अगर वो लम्हों में भी अगर वो कुछ एक प्लांट अगर डाल सकता है तो उसकी बख्शिश भी हो सकती है और उसको ता क़यामत तक उसका सवाब जारी रहे। के मुबारक मौके पर आज जुमा मस्जिद ट्रस्ट बोर्ड और सेवियर्स ऑफ डेमोक्रेसी ने मिलकर एक बहुत अच्छा पैगाम दिया है। आज का ये प्रोग्राम जो है पेड़ लगाने का प्रोग्राम, और ये पेड़ सिर्फ हमारे लिए नहीं, आने वाली नस्लों के लिए एक रहमत का बायस बनकर आता है। साफ सांस लेने के लिए, छांव के लिए, बरसात के लिए, आपको सुकून से जीने के लिए, जो आज पेड़ काट कर जो हम पछता रहे हैं, वापस पेड़ लगा कर इस दुनिया को बेहतर दुनिया बनाने के लिए एक अच्छा प्रोग्राम किया, जिसमें सरखाजी साहब को, बिशप साहब को, स्वामी जी को, हमारे सिख कम्युनिटी के भाइयों को, जैन कम्युनिटी के भाइयों को, सबको मिला करके आज एक प्रोग्राम किया है। यहाँ से दो पैगाम गए हैं, एक तो पेड़ लगाइए, दूसरा अमन सुकून और प्यार मोहब्बत फैलाइए। तो मैं बहुत खुशी, मुझे खुशी हुई यहाँ पर इस प्रोग्राम का। शुक्रिया। कुलदीप साहब को भी। हाँ बिल्कुल।